बहुत अधिक रक्तचाप के रोगी को यह प्रयोग नहीं करना चाहिए। जिनका हाई ब्लड प्रेशर हो, उसे उच्च रक्तचाप कहते हैं उस, और हाई बीपी वालों को नमक नुकसान करता है, इसलिए वर्जित है। सावधानी पूर्वक करें और लाभ लें। सभी प्रकार की खांसी के लिए प्रयोग देखें। पीपर आती है जो पंसारी के यहाँ मिल जाएगी, तो छोटी पीपर ले लें। छोटी पीपर 1 भाग और बहेड़ा 2 भाग, यानी दुगनी मात्रा में चूर्ण, पीपर और बहेड़ा का अलग अलग चूर्ण बनाकर रख लें। तो 1 भाग छोटी पीपर का और 2 भाग बहेड़ा का चूर्ण शहद या मिश्री की चाशनी में चाटने से सभी प्रकार की खांसी मिट जाती है। लेने की विधि ये है कि 1 रत्ती यानी 1 चुटकी पीपर और 2 रत्ती 2 चुटकी बहेड़ा का चूर्ण 1 चम्मच शहद या मिश्री की चाशनी में मिलाकर दिन में 2 बार प्रातः सायं लें, या केवल सुबह सुबह खाली पेट 7 दिन तक लें, या रोग के आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। आपकी खांसी मिट जाएगी। भयानक से भयानक खांसी ठीक हो जाती है इससे। ये सब पंसारियों की यहाँ दवा मिल जाती हैं, आसानी से आप ले सकते हैं। हाँ, खांसी के लिए और देखें, थोड़ी पिसी हुई हल्दी यानी 2 ग्राम की मात्रा में, या थोड़ी सी चीनी को कटोरी में डालकर थोड़े पानी में घोल लें और घोलकर गर्म करें, और जो खांसी जिनको आ रही हो उनको पिला दें गरम गरम। उसी समय लाभ मिल जाएगा। इतना चमत्कारी ये हल्दी पानी है, आप जरूर करें। सोते समय 2-3 दिन लें, या फिर आवश्यकता अनुसार ले सकते हैं। हल्दी का चूर्ण और चीनी की फकी के रूप में भी थोड़े गर्म पानी में ले सकते हैं, इससे भी खांसी ठीक हो जाती है। तो आप ये प्रयोग करें और लाभ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।